ये आप देख रहे हैं सीसीटीवी कैमरा, बुलेट कैमरा। इसका देखिए कोड गल जाता है। इसमें कैमरा अगर अच्छे से दिखा पाए तो लेफ्ट साइड वाला कोड इसमें गला हुआ। कोड तो मुफ्त में चेंज हो जाता है, जैसे इसका चेंज किया हुआ है सर्विस सेंटर वाला। और लेकिन देखिए इसके कैमरा के अंदर से चेंज करता है, ऐसा कि नहीं यहाँ से चेंज करता है, ऐसा नहीं। देखिए ये पुराना है तो इस तरह का है। इसका किट खराब है तो इसका किट आएगा 1400 कुछ रुपये का। तो आप आसानी से, अगर वायर गल गया है इसका तो आसानी से इसमें नया वायर है, आसानी से मुफ्त में सर्विस सेंटर से चेंज करा सकते हैं। और ये NVR है, IP कैमरा था तो NVR है। NVR का बैटरी भी सर्विस सेंटर में मुफ्त ही चेंज करता है।